ओके मैम, यू विल स्टार्ट। गुड टुडे, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। टुडे आई विल टेक सम क्वेश्चंस, सम एडिशनल क्वेश्चन रिलेटेड टू द आइडेंटिटी ऑफ योर आइडेंटिटी। विच अलजेब्रिक आइडेंटिटीज आई टॉट यू? 11 आइडेंटिटीज आई टॉट यू। द फर्स्ट वन इज ए प्लस बी होल स्क्वायर, दैट इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab। Now please note down all the identities in your notebook again. A square plus B square plus 2ab. This is the first identity. And the second identity is, again I am repeating all those identities which I used to solve the questions. And the second one is A square plus B square minus 2ab. And the third one is x plus a x plus b, that is equal to x one bracket, it is equal to a plus b, and in the second bracket it is equal a minus b. And the next identity is, when you square the trinomial terms, trinomial a plus b plus c whole square, that is equal to a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca. Okay, and the next is the cube of binomial terms, the cube of binomial, it is equal to a cube plus b cube plus 3ab in the bracket a plus b. And when the subtraction is given of the whole cube, then it is equal to a cube minus b cube minus 3ab in the bracket, it is given a minus b. And the next one is cube of a cube plus b cube. When it is given in like this way, then it is equal to a plus b in the first bracket, and in the second bracket it is given a square minus ab plus b square. And the next identity is a cube minus b cube, that is equal to a minus b, and in the bracket, when here minus is given, you will put the sign here plus a b plus b square. मैंने आपको ये verify करना भी बताया, ये दोनों identities. And the next one is a cube plus b cube plus c cube minus 3abc, that is equal to a plus b plus c. And the next one, next bracket, a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus c. Okay, and the next identity is, when a plus b plus c equal to 0, then ye aapko maine kal karwai thi ye identity, then a cube plus b cube plus c cube, it is equal to 3abc. Now these are the total identities, algebraic identities, जो मैंने आपको 2.5 exercise में सारी identities बताई हैं. Today I am taking some additional question जो आपकी NCERT book में नहीं है, वो आज हम extra questions लेंगे. You please note down all the identities in your notebook and learn also these identities, because it is very useful to solve the algebraic expression. Note down these identities first. I will take the additional questions. So first I am taking simplify. Note down these questions in your notebook. Simplify x plus 2 whole cube
plus x minus 2 whole cube. When in the two bracket, the first one is given x plus 2 whole cube and plus x minus 2 whole cube. Here you can use separately, you can solve it x plus 2 whole cube and plus x minus 2 whole cube. And you can use the identity here a cube plus b cube also. तो आप इसमें दोनों ही आइडेंटिटीज पुट कर सकते हो, या तो आप इसको सेपरेटली सॉल्व कर दो, x प्लस टू होल क्यूब a प्लस बी होल क्यूब किसके इक्वल होता है, फर्स्ट a क्यूब देन b क्यूब प्लस 3 इंटू a इंटू बी एंड इन द ब्रैकेट a प्लस बी. ओके, तो हाउ यू विल राइट दिस, x क्यूब प्लस 2 क्यूब इक्वल टू 8 and 3 to ja 6x and in the bracket x plus 2 is given. So again, how you will solve this one, x cube plus 8, when you multiply 6x with x, you will get 6x square. And when you multiply 6x with 2, you will get 12x. Okay, you will get 12x. So, jo first x plus 2 whole cube, when I simplify x plus 2 whole cube, that is equal to x cube plus 8 plus 6x square plus 12x. And now I will solve x minus 2 whole cube. X minus 2 whole cube, that is equal to a cube plus minus b cube minus 3 into a into b and in the bracket a minus b. So it is equal to x cube minus 2 ka cube, that is equal to 2 into 2 into 2, that is equal to 8 minus 6x in the bracket x minus 2. And when you solve this x cube minus 8, when you multiply 6x with x, it is equal to 6x square. And when you multiply minus 6x with minus 2, you will get 12x plus 12x. Now, in between x plus 2 whole cube and x minus 2 whole cube, plus sign is given here. So, aap simplify karne ke baad, jab in dono ko add karoge, to aapka kya aa jayega? X cube plus 8 plus 6x square plus 12x. मैंने इसकी जगह क्या प्लेस कर दिया, ये जो वैल्यू मैंने फाइंड की है, और x माइनस टू होल क्यूब की जगह क्या प्लेस करेंगे, x क्यूब, यहां पर प्लस प्लस का साइन है, x क्यूब माइनस 8 माइनस 6x स्क्वायर प्लस 12x. नाउ द फिगर विच आर कैंसल, यू कैन कैंसल इट, प्लस 8 इज कैंसल विद माइनस 8, plus 6x square is cancelled with minus 6x square. And kya kya bach gaya aapka? X cube plus x cube, that is equal to 2x cube. And 12x plus 12x, it is equal to 24x. And you again solve this one. When you take 2 as the common factor and x also, you can take the common factor. क्या बच गया आपका, x square plus 12. You can write like this also, और इस तरह से भी लिखोगे, that is also not wrong. So this is the solution of this question. Note down this question. When in the first bracket it is given x plus 2 whole cube and in the second bracket it is given x minus 2 whole cube. You can identify with the a plus b whole cube and a minus b whole cube. आप इसमें ये identity भी लगा सकते हो, या फिर इस पूरे को let कर लो, ये a cube है और ये b cube है. तब आप कौन सी identity लगाएंगे, a cube plus b cube, that is equal to first a plus b in the first bracket and in the second bracket a square minus ab प्लस बी स्क्वायर. अगर आप वो आइडेंटिटी भी यूज करोगे तब भी आपका आंसर क्या आएगा, सेम आएगा. नोट डाउन दिस क्वेश्चन. एंड आई एम टेकिंग वन मोर क्वेश्चन.
Now then a minus b equal to minus 7 here. A minus b equal to minus 7. And note down this question. And ab equal to 2. Find aq minus bq. When you have to find the value of a cube minus b cube. How you will find the value of a cube minus b cube? You have given in this question a minus b equal to minus 7 and ab equal to 2 you have given. So you will note down this identity. We have given a minus b whole cube. Ye identity kiske equal hoti hai? That is equal to a cube minus b cube minus 3ab and in the bracket it is given a minus b. How you will solve this? You will put the value of a minus b that is equal to minus 7. So you will put here minus 7 whole cube. And you have to find the value of a cube minus b cube ki value aapko kya karni hai? Find karni hai. Isko maine aise hi rehne diya. And minus 3ab. ab ki jagah hum kya put karenge yahan par? 2 put karenge. और a माइनस बी की जगह क्या पुट करेंगे 7 बिकॉज a माइनस बी इज गिवन 7 सो आई पुट इन प्लेस ऑफ a माइनस बी दैट इज इक्वल टू 7 सो माइनस 7 होल क्यूब दैट इज इक्वल टू माइनस 7 मल्टीप्लाई माइनस 7 मल्टीप्लाई माइनस 7 व्हेन द माइनस इज गिवन इन द ओड फॉर्म यू विल पुट द साइन माइनस यू विल पुट द साइन हियर माइनस So minus 343. When you multiply minus 7 with minus 7 with minus 7, you will get minus 343. And you have to find the value of a cube minus b cube. And 3 to the 6 and here minus 7 is given. You have given a minus b equal to minus 7. So minus, minus multiply. When the minus is multiplied with minus, it is equal to plus. So 3 2 ja 6 7 ja 42 and when you transpose 42 on the left hand side it become minus 300 minus 42. So now you will find the value of minus 342 and minus 42. When the two integers are given in the form of negative integers are given you will add those integer and put the sign minus here. So your answer is minus 385. The value of a cube minus b cube is equal to minus 385. Note down these questions, please. Then we have given the question, if x square plus 1 upon x square equal to 4. Then find the value of x cube plus 1 upon x cube. कल मैंने आपको इस तरह के क्वेश्चन कराए थे वो तो सिंपली मैंने आपको बता दिया था कि जब x और 1 upon x दिया हो तो किस तरह से स्क्वायर की वैल्यू निकालते हैं और किस तरह से क्यूब की वैल्यू निकालते हैं बट नाउ इन दिस क्वेश्चन यू हैव गिवन एक्स स्क्वायर प्लस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर इक्वल टू 7 एंड यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स क्यूब प्लस 1 अपॉन एक्स क्यूब तो व्हेन यू डू द क्यूब ऑफ दिस थिंग तो 2 का क्यूब करेंगे तो 6 पावर आ जाएगी बट यू नीड द पावर एक्स क्यूब प्लस 1 अपॉन एक्स क्यूब तो आप क्या करेंगे पहले इस क्वेश्चन में ये जो स्क्वायर है इस स्क्वायर को पहले रिमूव करेंगे तो रिमूव करने का मेथड आपने इस स्क्वायर को पहले हटाना है तो किस तरह से हटाएंगे इस स्क्वायर को आप क्योंकि क्यूब तभी कर पाएंगे आप क्वेश्चन का तो आप किस तरह से क्यूब करेंगे इस क्वेश्चन का सबसे पहले आप क्या करेंगे 7 इज नॉट द होल स्क्वायर So first you will add in this question
एड टू ऑन बोथ साइड, अगर आप दोनों साइड टू एड कर देते हो देन इट बिकम नाइन. नाइन इज द होल स्क्वायर ऑफ थ्री एंड सो आई विल टेक फर्स्ट स्टेप एड टू ऑन बोथ साइड. When I add 2 on both side, then it's become, this become x plus 1 whole square. ये x plus 1 का whole square बन जाएगा. कैसे बनेगा ये मैं पहले आपको बना के दिखाती हूँ. x square is the square of x. x का whole square. When you open this, it is equal to x square. And you can write like this also. 1 upon x का whole square. And plus 2 is given. A is given x and B is given 1 upon x. And this is equal to 9. Now, मैंने इस क्वेश्चन को आइडेंटिटी के रूप में कन्वर्ट कर दिया है. मैंने किस में कन्वर्ट कर दिया है? आइडेंटिटी में कन्वर्ट कर दिया. कैसे? x square plus 1 upon x square plus 2 into A into B. Now, it is equal to, अब ये किसके इक्वल हो गया? ये आपका इक्वल हो गया x plus 1 upon x का होल स्केयर के इक्वल हो गया. और नाइन क्या है? नाइन थ्री का होल स्केयर है. ठीक है. नाउ आप स्केयर हटाएंगे तो दोनों साइड का, लेफ्ट हैंड साइड का और राइट हैंड साइड का स्केयर क्या हो जाएगा? कैंसल हो जाएगा. सो एक्स प्लस वन अपॉन एक्स इक्वल टू थ्री. अब आप इसको क्यूब कर सकते हो. कैसे क्यूब कर सकते हो? नाउ यू विल राइट क्यूब ऑन बोथ साइड. क्यूब ऑन बोथ साइड. जब आप दोनों साइड का क्यूब करोगे, x प्लस वन अपॉन x का भी होल क्यूब कर दो और 3 का भी होल क्यूब कर दो. नाउ a प्लस बी होल क्यूब दैट इज इक्वल टू, a प्लस बी होल क्यूब किसके इक्वल होते हैं? पहले a क्यूब प्लस b क्यूब देन 3 इंटू a इंटू b एंड इन द ब्रैकेट a प्लस बी. दिस इज द आइडेंटिटी. a प्लस बी होल क्यूब दैट इज इक्वल टू a क्यूब प्लस b क्यूब प्लस 3 इंटू a इंटू b एंड इन द ब्रैकेट a प्लस b. एंड व्हेन यू क्यूब डू द क्यूब ऑफ 3 क्यूब दैट इज इक्वल टू 27. जब आप x क्यूब प्लस 1 अपॉन x क्यूब इसका होल क्यूब करेंगे तो ये किसके इक्वल हो जाएगा? x क्यूब प्लस 1 अपॉन x क्यूब प्लस 3 इंटू a इंटू b एंड इन द ब्रैकेट ए प्लस बी एंड 3 का क्यूब करेंगे इट इज इक्वल टू 27. सो कैंसल एक्स विद एक्स. एक्स से एक्स कैंसल हो गया तो अब आपको क्या मिलेगा? एक्स क्यूब प्लस 1 अपॉन एक्स क्यूब प्लस 3. और आपके पास एक्स प्लस 1 अपॉन एक्स की वैल्यू दे रखी है 3, तो इसकी जगह मैंने क्या पुट कर दिया? 3 पुट कर दिया. नाउ 3 3 9. And in this question, now you will get the value of x cube plus 1 upon x cube that is equal to 27 minus 9 that is equal to 27 में से 9 subtract करेंगे that is equal to 18. I am repeating this question again because in this question, कल मैंने आपको simple question कराया था जहां पर सिर्फ square नहीं दे रखा था, x और x, x plus 1 upon x की value दे रखी थी और मैंने उसका स्केयर और क्यूब करना आपको बताया था. लेकिन आज मैं इस क्वेश्चन में क्या बता रही हूँ, आपको स्केयर अगर दिया हो और क्यूब की वैल्यू निकालनी हो तो पहले आप स्केयर को क्या करेंगे? रिमूव करेंगे. तो स्केयर को किस तरह से रिमूव करेंगे? आप होल स्केयर बना के रिमूव करोगे. आप ये चेक कर लेना यहाँ पर क्या गिवन है. यहाँ पर आपको 7 गिवन है तो 7 किसी का होल स्केयर नहीं बनता. व्हेन आई एड 2 ऑन बोथ साइड, अगर मैं दोनों साइड 2 ऐड कर देती हूँ, एक्स स्क्वायर प्लस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर की जगह भी मैंने 2 ऐड कर दिया और लेफ्ट हैंड साइड में भी 2 ऐड कर दिया और राइट हैंड साइड में भी मैंने 2 क्या किया? ऐड कर दिया. नाउ इसको मैंने आइडेंटिटी में कन्वर्ट कर दिया. इट इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस 2 इंटू ए इंटू बी एंड 9 जो है वो 3 का क्या है? होल स्क्वायर. Now a square plus b square plus 2ab, it is equal to a plus b whole square. Cancel power with power. So x plus 1 आपका किसके बराबर आ गया? 3 के बराबर आ गया. अब आप क्या करेंगे? अब आपको वैल्यू निकालनी है क्यूब की.
तो आप क्या करेंगे, इसका होल क्यूब कर देंगे. नाउ डू द क्यूब ऑन बोथ साइड, दोनों साइड आपने क्यूब कर दिया. नाउ ए प्लस बी होल क्यूब दैट इज इक्वल टू ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस थ्री ए बी, ब्रैकेट में ए प्लस बी एंड थ्री का क्यूब दैट इज इक्वल टू 27. सो यू विल गेट द वैल्यू ऑफ एक्स क्यूब प्लस वन अपॉन एक्स क्यूब प्लस, मैंने यहां पर एक्स प्लस वन वन अपॉन एक्स की जगह क्या लिख दिया, थ्री. थ्री थ्री इज अ नाइन. नाउ नाइन ट्रांसपोज ऑन द राइट हैंड साइड, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ इट इज इक्वल टू 18. Note down these all these questions. One more extra questions I am taking now. When you have to evaluate, अगर इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं, अवेलुएट 362 क्यूब प्लस 138 क्यूब, पावर दे रखी है आपको क्यूब में, ठीक है. क्या दे रखा है, 362 का क्यूब और फिर दे रखा है 138 का क्यूब, एंड डिनोमिनेटर में दे रखा है 362 का स्क्वायर माइनस 362 इंटू 138 प्लस 138 का स्क्वायर. आप इस क्वेश्चन को कैसे वैल्यू अवेल्युएट करोगे, ऐसे नहीं करोगे कि 360 का स्क्वायर दे रखा है तो आप उसको दो टाइम लिख दोगे, टू टाइम्स लिख दोगे और मल्टीप्लाई कर दोगे, इस तरह से नहीं करना. आइडेंटिटी यूज करके आपको क्या करना है, अवेल्युएट करना है, उसकी वैल्यू फाइंड करनी है. नाउ इन दिस क्वेश्चन आप इसको लेट कर लो कि 362 जो है वो तो आपका a के बराबर है और 138 जो है दैट इज इक्वल टू b. नाउ अगर मैं यहाँ पर a पुट करती हूँ और यहाँ पर b पुट करती हूँ तो यू विल राइट हियर a क्यूब प्लस b क्यूब, ओके. एंड डिनोमिनेटर में 362 को मैंने a लेट किया है तो दैट इज इक्वल टू a स्क्वायर, एंड 362 a है और 138 b है तो माइनस a इंटू बी इट इज इक्वल टू ए बी, और उसके बाद 138 का स्क्वायर इट इज इक्वल टू b स्क्वायर. नाउ a क्यूब प्लस b क्यूब, मैंने आपको ये आइडेंटिटी बताई है, दैट इज इक्वल टू इन द फर्स्ट ब्रैकेट a प्लस b एंड इन द सेकेंड ब्रैकेट ए स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी स्क्वायर. ये आइडेंटिटी आपकी किसके इक्वल है, ए प्लस बी ए स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी स्क्वायर के इक्वल है, ठीक है. और आपका ये डिनोमिनेटर जो है वो मैंने लिख दिया ए स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी स्क्वायर, ओके. मैंने आपका डिनोमिनेटर एज इट इज लिख दिया. नाउ These all are cancel with the a square minus a b plus b square. तो आपके पास क्या बच गया, a plus b. Now you will again put the value of a and b. Your a is 362 and b is given 138. When you add 362 plus 138, you will get 500. Now this is the answer of this question. Now, अगर आपके इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं तो आपको इस तरह से सॉल्व नहीं करना कि इसको तीन बार मल्टीप्लाई कर दिया, इसको तीन बार मल्टीप्लाई कर दिया, फिर प्लस कर दिया. नो, यूजिंग आइडेंटिटी क्या करोगे आप, आइडेंटिटी यूज करके इन क्वेश्चंस को आपने क्या करना है, सॉल्व करना है. तो किस तरह से आइडेंटिटी यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, ये मैंने आपको बताया है. आइडेंटिटी को मैंने यूज किया ए क्यूब प्लस बी क्यूब, इसको मैंने लेट कर लिया 362 को a एंड 138 को मैंने क्या लेट कर लिया, b लेट कर लिया. तो ये हमारा क्या बन गया, a क्यूब प्लस b क्यूब, और ये डिनोमिनेटर में इट इज इक्वल टू a स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी स्क्वायर. नाउ दिस इज ऑल द टर्म इज कैंसल विद द ऑल द टर्म्स, ये आपका कैंसल हो गया और आपका क्या पोर्शन बच गया, a प्लस b बच गया. Now again put the value of a and b. Your a is given 362 and b is given 138. When you add these two numbers,
you will get the value of 500. This is the solution of this question. नोट करो इस क्वेश्चन को भी. Now your next question is, अगर आपको लिखा हुआ है 32 a cube plus 108 b cube. Now आप इस क्वेश्चन में देखो ना तो आपका 32 किसी का होल क्यूब बन क्यूब मतलब कि तीन बार कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो मल्टीप्लाई करने से 32 आए और ना ही 108 किसी का क्यूब बनता है होल क्यूब बनता है. तो अब आप क्या करेंगे, पहले आप ये देख लेंगे कि 32 और 108 इन दोनों में से कॉमन फैक्टर क्या है. ये दोनों में से कॉमन फैक्टर जो है वो 4 है. तो 4 मैंने क्या किया, कॉमन ले लिया. नाउ 4 8 जा 32 एंड 4 2 जा 8 एंड 4 7 जा 28. तो आपका ब्रैकेट में क्या बच गया है, एक तो आपका बच गया है 8a क्यूब और एक आपका बच गया है 27b क्यूब. अब आप ब्रैकेट में जो आपका 8a क्यूब है वो 2a का होल क्यूब है और 27b क्यूब जो है 3b का होल क्यूब है. तो अब आप इस क्वेश्चन को आइडेंटिटी में कन्वर्ट कर सकते हो. इसको मैंने लिख दिया ये 2a का क्यूब है और ये आपका क्या है 3b का होल क्यूब है. नाउ a³ + b³ ये आइडेंटिटी मैंने आपको बताई है. a³ + b³ दैट इज इक्वल टू इन द फर्स्ट ब्रैकेट इट इज इक्वल टू a+b एंड इन द सेकंड ब्रैकेट a² - ab + b² ये आइडेंटिटी आपकी किसके बराबर है, a³ + b³ दैट इज इक्वल टू a+b एंड इन द सेकंड ब्रैकेट इट इज इक्वल टू a² - ab + b² नाउ यू विल यूज दिस आइडेंटिटी एंड सॉल्व दिस क्वेश्चन. How you will use this identity here? Your a is given 2a and b is given 3b. So how you will write 2a + 3b? In the first bracket you will write and in the second bracket. First you will do the square of 2a². खाली 2a² अगर without bracket लिखोगे तो वो 2a² ही रहेगा. और अगर bracket अब open करोगे next line में जाके तो वो equal हो जाएगा 4a² के. And again माइनस ए बी एंड प्लस बी स्क्वायर. आप प्लस बी स्क्वायर पहले भी लिख सकते हो, ये नहीं है कि इसे आपने बाद में लिखा है तो बाद में ही लिखना जरूरी है. और माइनस 2a * 3b. ओके, नाउ यू विल ओपन दिस ब्रैकेट. नाउ फर्स्ट ब्रैकेट तो आपका 2a + 3b ही रहेगा एंड इन द सेकंड ब्रैकेट 4a² + 3b का होल स्क्वायर करेंगे 9b² एंड 3 2 जा 6 ab. दिस इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. नोट डाउन दिस क्वेश्चन नाउ कि किस तरह से मैंने ये क्वेश्चन सॉल्व किया. क्योंकि 32 और 108 आपके दोनों ही होल क्यूब नहीं बन रहे थे तो मैंने क्या किया, 4 8 जा 32. ओके, पहले मैंने 4 कॉमन फैक्टर था तो मैंने 4 कॉमन ले लिया और 108 को भी 4 से डिवाइड किया तो यहाँ आपका बच गया 27. नाउ 8 और 27 दोनों आपके होल क्यूब बन रहे हैं तो a³ + b³ दैट इज इक्वल टू a+b फर्स्ट ब्रैकेट में और सेकंड ब्रैकेट में a² + b² ये यहाँ पर मैंने प्लस बी स्क्वायर बाद में लिखा हुआ है, यहाँ मैंने पहले लिख दिया है तो ये भी कोई गलत नहीं है. एंड माइनस ab 2a * 3b. तो इसको मैंने सॉल्व किया. ये आपको यहाँ पर ब्रैकेट लगाना जरूरी है, अगर ब्रैकेट नहीं लगाते हो तो यहाँ पर 2a² और 3b² ही रहेगा. तो यहाँ पर होल स्क्वायर लिखना जरूरी है तो ये आपका आ जाएगा 4a² + 9b² - 6ab. और एक क्वेश्चन करते हैं हम. ओके, ए प्लस
b plus c equal to 9 and a square plus b square plus c square equal to 35, then find the value of a cube plus b cube plus c cube minus 3ac. कल मैंने आपको ये आइडेंटिटी बताई थी. इस आइडेंटिटी को जब आप ओपन करते हो तो इट इज इक्वल टू ए प्लस बी प्लस सी फर्स्ट ब्रैकेट में, जिसकी आपको वैल्यू दे रखी है, और इन द सेकंड ब्रैकेट इट इज गिवन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, इसकी भी वैल्यू दे रखी है. बट माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए, आपको इस क्वेश्चन में अगर मुझे वैल्यू निकालनी है तो ए बी बी सी और सी ए, ये तीनों की वैल्यू आपके पास नहीं है. तो अब आप इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे? हमारे पास इस क्वेश्चन में a प्लस बी प्लस सी इक्वल टू 9 दे रखा है और a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस c स्क्वायर इक्वल टू 35 दे रखा है. मैं ये सोल्यूशन कर रही हूँ इस क्वेश्चन का. तो आप क्या यूज करेंगे? पहले इस क्वेश्चन में ये आइडेंटिटी लगा दो, स्क्वायर वाली आइडेंटिटी लगा दो. ट्राइनोमियल का जब स्क्वायर करते हो तो दैट इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस टू बी सी प्लस टू सी ए. इस आइडेंटिटी को यूज करने से आपके पास इसकी वैल्यू दे रखी है ए प्लस बी प्लस सी की, तो मैंने इसकी जगह 9 पुट कर दिया, और इसकी भी वैल्यू दे रखी है 35, तो इस सारे की जगह मैंने 35 लिख दिया. बट आपके पास इसकी वैल्यू नहीं दे रखी, तो इस क्वेश्चन में वैल्यू ए बी बी सी सी ए की लाने के लिए मैंने यहां से ये वैल्यू निकाल दी है. पहले कौन सी आइडेंटिटी यूज करके? ए प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर यूज करके. तो 2 कॉमन ले लिया और ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए मैंने ब्रैकेट में रख दिया. नाउ 9 स्क्वायर इक्वल टू 81 एंड व्हेन यू ट्रांसपोज 35 ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, और कुछ बच्चे पहले 35 में 2 प्लस कर देंगे, ये गलती नहीं करना क्योंकि 2 के साथ ये सारा मल्टीप्लाई है, और 2 को इधर ही रहने दिया. 2 ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए, ये यहाँ पर क्योंकि मल्टीप्लाई में था इसीलिए मैंने इसे 35 में प्लस नहीं किया. नाउ 81 में से 35 सब्ट्रैक्ट करोगे, यू गेट 46 एंड नाउ 2 केम ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, तो 46 डिवाइडेड बाय 2 इट इज इक्वल टू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए. तो इसको जब आप कैंसिल करोगे तो आपकी इसकी वैल्यू निकल आई, ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए की वैल्यू क्या निकल आई है आपकी? 23. नाउ आपको किसकी वैल्यू फाइंड करनी है? ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब माइनस 3 ए बी सी की. तो ये आपकी आइडेंटिटी है आई एम यूजिंग हियर, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब माइनस 3 ए बी सी, दैट इज इक्वल टू इन द फर्स्ट ब्रैकेट ए प्लस बी प्लस सी एंड इन द सेकेंड ब्रैकेट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, देन माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए, इसके इक्वल है ना ये. तो हमारे पास ए प्लस बी प्लस सी की वैल्यू दे रखी है, क्या वैल्यू दे रखी है? 9, और ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर की वैल्यू क्या दे रखी है? 35. और अभी आपने फाइंड की है ए बी बी सी और सी ए की वैल्यू, वो है 23, पर इस सब के आगे माइनस है तो मैंने माइनस कॉमन ले लिया और माइनस 23. सो 9 इंटू 35 में से 23 सब्ट्रैक्ट करेंगे, यू विल गेट 12. तो 12 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यू विल गेट द वैल्यू ऑफ ए क्यूब माइनस बी क्यूब माइनस 3 ए बी सी, दैट इज इक्वल टू 108. नाउ दिस इज द सोल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन. यू नोट डाउन दिस सोल्यूशन इन योर नोटबुक. आई एम एक्सप्लेन दिस क्वेश्चन अगेन. आपको इस क्वेश्चन में इसकी वैल्यू चाहिए थी ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब माइनस 3 ए बी सी. ए प्लस बी प्लस सी की वैल्यू तो दे रखी थी, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर की भी दे रखी थी, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर की भी दे रखी थी, बट ए बी बी सी और सी ए की वैल्यू नहीं दे रखी थी. उसे फाइंड करने के लिए मुझे कौन सी आइडेंटिटी लगानी पड़ी? ए प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर, क्योंकि उससे मुझे ये वैल्यू तो मैंने यहाँ पुट कर दी है और ये वाली वैल्यू यहाँ,
तो इससे मुझे ये वाली वैल्यू फाइंड आउट हो गई, ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए। तो इसमें बस एक ही गलती जो बच्चे करते हैं, ये मिस्टेक नहीं करना, 35 में 2 प्लस करके पहले 35 को इधर ट्रांसपोज करना, तो ये आपका 46 आ जाएगा, और फिर 2 से डिवाइड करना, दैट इज इक्वल टू 23। नाउ पुट दिस वैल्यू हियर, ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए, माइनस बाहर लेके बाकी सारा प्लस हो जाएगा ना, तो आपने उसके जगह पुट कर दी ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए की जगह, तो ये आपका क्या आ जाएगा। यहाँ पर एक स्टेप आप करके भी चाहे दिखा देना, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, माइनस पहले बाहर ले लेना, ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए, ऐसे पॉजिटिव दिखा देना, ठीक है, क्योंकि आपके पास प्लस की वैल्यू दे रखी है। नाउ 35 में से 23 सब्ट्रैक्ट करेंगे 12, और 12 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, इट इज इक्वल टू 108। नाउ स्टूडेंट, मैंने आपके इस एक्सरसाइज के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस लिए हैं जितने पॉसिबल हो पाए। अब आपको मैंने जो असाइनमेंट्स दे रखे हैं वो आपने कंप्लीट करने हैं। नाउ इफ देयर इज एनी डाउट रिगार्डिंग दीज क्वेश्चंस, देन यू कैन आस्क।